आज सुबह सुबह ही बारिश हो रही थी और हमें जाना था जिम, पर जिम तो भाई हम छोड़ेंगे नहीं। तो जैसे से हम जिम पहुँचे, अपना वर्कआउट कंप्लीट करके सीधा भाई का फ़ोन आया तो कह रहा यार आजा मिलने के लिए, फ़ोन ख़राब हो गया, ठीक करवाना है। तो हम निकल लिए नेहरू प्लेस की तरफ फ़ोन ठीक कराने। वो फ़ोन ठीक करवाते ही भाई ने कहा चलो कॉफ़ी पिलाता हूँ। तो कॉफ़ी वॉफ़ी पी हमने। ये हमारे आर्यन भाई है, इन्हीं का फ़ोन ख़राब हुआ था। ये मेरा दोस्त है, साथ निकल गए थे हम। और फिर जैसी फ़ोन ठीक हुआ हम निकल लिए घर की तरफ। ज़्यादा बड़ा दिन तो नहीं था, पर जितना भी था आपको अपडेट कर दिया। जय श्री राम।